हेलो दोस्तों, ट्विंस बाय नूतन में आपका स्वागत है। फूलों की परी। किसी शहर में अंजलि बिल्कुल अकेली रहती थी। उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं था। एक दिन अंजलि उदास घर के बाहर बैठी थी। तभी वहाँ पे अंजलि को उदास बैठा देखकर एक परी अंजलि के पास आई और अंजलि से कहती है, अंजलि, तुम इतनी उदास क्यों बैठी हो? तुम्हें क्या हुआ है? परी, मैं क्या करूं? मुझसे बात करने वाला कोई नहीं है। मैं यहाँ बिल्कुल अकेली हूँ और बोर भी हो जाती हूँ। तभी परी ने अंजलि को एक जादुई बीज दी और कहा, अंजलि, तुम यह जादुई बीज ले लो। यह बीज तुम्हारी मदद करेगा। अंजलि वह बीज लेकर गई और अपने घर के बगीचे में ले जाकर उस बीज को लगा दिया। अगले दिन अंजलि देखती है कि उस बगीचे में एक बहुत ही सुंदर फूल खिला है। वह उस फूल के पास गई और देखती है कि उस फूल के ऊपर एक बहुत ही ज्यादा छोटी और प्यारी सी लड़की दिखी। वह लड़की उस फूल की तरह बहुत ही अधिक कोमल और प्यारी थी। अंजलि उस बच्ची का नाम कोमल रख देती है और कोमल को अपने साथ अपने घर ले आती है और वो कोमल से कहती है, आज से मैं तुम्हारी माँ हूँ। मैं तुम्हारा बहुत अच्छे से ख्याल रखूंगी, बिल्कुल अपनी बेटी की तरह। कोमल यह सब सुनकर बहुत खुश हो जाती है। अब अंजलि बहुत खुश थी क्योंकि उसे एक बच्ची मिल जाती है जिससे वह बात कर सकती है, खेल सकती है और तो और उसे प्यार भी कर सकती है। अब अंजलि दिन भर कोमल की देखभाल करती, उसे प्यार करती, उसे अच्छा अच्छा खाना बना कर देती। एक दिन कोमल बगीचे में खेल रही थी। तभी एक मेढक की नजर छोटी सी कोमल पर पड़ी। तभी उस मेढक ने सोचा, अरे वाह, कितनी प्यारी बच्ची है। क्यों ना मैं अपने बेटे की शादी इस बच्ची से करा दूं। उस मेढक ने कोमल को उठाया और अपने घर ले गया। मेढक का बेटा कोमल को देखकर बड़ा खुश हो गया। उसे देखते ही कोमल से प्यार हो गया। मेढक ने कोमल को तालाब के ऊपर एक पत्ते पर रख दिया और घर आकर शादी की तैयारी करने लगा। कोमल पत्ते पर बैठकर रोने लगी। उसे मेढक के बेटे से शादी नहीं करनी थी। वह बहुत रो रही थी। तभी वहां से एक तितली गुजर रही थी। वह कोमल को रोता देखकर तितली कोमल के पास गई। कोमल ने तितली को सारी बात बता दी। तितली को कोमल की बातें सुनकर उस पर दया आ गई। तितली ने कोमल को उठाया और उसे वहां से बहुत दूर ले जाकर उसे फूलों पर रख दिया। वहीं फूलों पर कुछ सांप थे। तभी एक सांप ने कोमल को देखा तो उसे भी कोमल से प्यार हो गया। वह भी कोमल के पास जाकर उससे कहता है, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? कोमल कहती है, यह नहीं हो सकता है। हम दोनों एक दूसरे से कितने अलग हैं। यह संभव नहीं है। उस सांप के दोस्त ने भी सांप को समझाने की बहुत कोशिश की। कुछ देर समझाने के बाद सांप को समझ में आ जाता है। उसके बाद वह सांप कोमल को जंगल में छोड़ आता है। अब कोमल उस जंगल में अकेली भटक रही थी। उस जंगल में जोर जोर से बारिश हो रही थी। बारिश में कांपती हुई कोमल घर की तलाश करने लगी। तभी उसे एक चूहिया का बिल दिखाई दिया। कोमल बिल के अंदर चली गई। उस बिल की रानी एक चूहिया थी जो बहुत बुरी थी। चूहिया ने कोमल से कहा, ठीक है, तुम यहाँ रह सकती हो, लेकिन तुम्हें मेरे घर के सारे काम करने होंगे, तभी तुम यहाँ रह सकोगी। कोमल मान जाती है और फिर कोमल उस चूहिया के साथ रहने लगती है। एक दिन चूहिया का बेटा घर पर आता है और जब उसने कोमल को देखा तो उसे भी कोमल से प्यार हो जाता है। उसने भी कहा कि उसे कोमल से शादी करनी है, लेकिन कोमल को तो चूहे से शादी नहीं करनी थी। लेकिन वह चूहिया को मना नहीं कर पाई। एक दिन वो चूहिया के साथ बाजार जा रही थी।
तभी पेड़ से एक चिड़िया घायल अवस्था में जमीन पर गिर जाती है। कोमल चिड़िया के पास जाती है और चिड़िया को उठाकर उस पर मरहम लगाती है। यह सब देखकर चूहिया को बड़ा गुस्सा आता है। वह कोमल को कहती है, अरे कोमल, यह क्या कर रही हो? चलो यहाँ से जल्दी, हमें बाजार जाने में देरी हो रही है। कोमल उस चिड़िया को अपने साथ लेकर आती है और उस चिड़िया का पूरा ध्यान रखती है, उसे खाना खिलाती है और उसके साथ खेलती है। धीरे धीरे कोमल और चूहे की शादी के दिन पास आ रहे थे। कोमल बहुत उदास रहने लगी। एक दिन कोमल उस चिड़िया के पास बैठी थी। तभी कोमल ने देखा कि चिड़िया उड़ पा रही है। चिड़िया ने कोमल से कहा, कोमल, तुम जल्दी से मेरे ऊपर बैठो, मैं तुम्हें इस चूहिया से दूर लेकर चलूंगा। कोमल उस चिड़िया के ऊपर बैठ गई और वह चिड़िया कोमल को उड़ाकर बहुत दूर ले गई। वो उसे एक फूलों की नगरी में ले गई, जहाँ चारों तरफ फूल ही फूल थे। जब फूलों के राजकुमार की नजर कोमल पर पड़ी तो उसे भी कोमल से प्यार हो गया। उसने भी कोमल से शादी का प्रस्ताव रखा। कोमल झट से राजकुमार से शादी करने को तैयार हो गई। शादी के बाद कोमल को भी पंख मिल जाते हैं। वह फूलों की राजकुमारी बन जाती है और दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं।